नमस्कार दोस्तों। बहुत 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 इंटरेस्टिंग एक्टिविटी है ये। अगर आपने ये सॉफ्टवेयर अपने कंप्यूटर में इंस्टॉल किया हुआ है तो ये पूरा का पूरा एक्सपेरिमेंट आप वर्चुअली अपने कंप्यूटर पर अपने हाथों से जितनी बार चाहे उतनी बार कर सकते हैं। देखिए, ये हमारा 7th क्लास का 8वां चैप्टर चल रहा है, विंड्स, स्टॉर्म्स एंड साइक्लोन्स। यहाँ हम वेदर, हवा, ऑक्सीजन, ये सब समझने की कोशिश कर रहे हैं। हवा का दाब जो होता है, हवा की स्पीड होती है, ये सब इसमें आएगा। तो पहली एक्टिविटी है 8.1, जहां हम देखने जा रहे हैं कि अगर एक कैन लिया जाए और उसके ऊपर हॉट वाटर से एक्सपेरिमेंट किया जाए तो वो कैन की स्थिति क्या होती है, वो कैन की दशा क्या होती है। तो यहाँ देखिए लिखा है, यहाँ क्लिक ऑन वाटर जग टू फिल द एम्प्टी ऑयल कैन। ये हमने यहाँ एक डिब्बा लिया हुआ है ऑयल का जो खाली है, तो उसको हमें पानी से भरना है। तो ये वाटर जग पर क्लिक कीजिए, ये पानी से भर जाएगा। देखिए, देखा। अब क्या करना है, तो यहाँ लिखा है फर्स्ट क्लिक ऑन गैस बर्नर नॉब टू स्टार्ट द बर्नर। यहाँ नॉब पर क्लिक करके आप बर्नर को स्टार्ट कीजिए। ओनली देन क्लिक ऑन कैन। फिर ये स्टार्ट करने के बाद ही आपको ये कैन पर क्लिक करनी है। ये देखिए कैन गर्म हो रहा है, उसके अंदर का पानी गर्म हो रहा है, टेम्परेचर यहाँ दिखाई पड़ रहा है। ठीक है, 70 डिग्री के पास क्लिक ऑन कैन अगेन। यहाँ 70 डिग्री क्रॉस हो जाती है तो कैन पर फिर से क्लिक कर दीजिए। ये देखिए हो गया। अब क्या हमें लिखा गया है, नाउ क्लिक ऑन प्लग टू मेक एयर टाइट। ये गर्मा गर्म है, एकदम बिल्कुल गर्म है, तो ये प्लग से उसको हमें बंद कर देना है। बंद कर दिया। अब क्या हुआ है समझिए, अच्छी तरह से समझिए, पूरा का पूरा एक्सपेरिमेंट समझिए। इसमें गर्म पानी है, बहुत ही 70 डिग्री वाला गर्म पानी इसमें रखा हुआ है, उसको हमने एयर टाइट बंद कर दिया है। और फिर उसके ऊपर हम ठंडा पानी डाल रहे हैं। फिर ये कैन की हालत देखिए आप, ये जग पर क्लिक करने से ठंडा पानी ये कैन के ऊपर आना शुरू हो जाएगा। देखिए, ये हमने क्लिक कर दी जग के ऊपर, ये देखो ये पानी गिरना शुरू हो गया जग के ऊपर। और फिर अब कैन का जो पूरा हालत है वो देखिए, धीरे धीरे क्या हो रहा है, देखा आपने, कैन जो है वो डी शेप हो रहा है, उसकी हालत ख़राब हो रही है। देखिए वो टेढ़ा मेढ़ा हो गया। क्यों टेढ़ा मेढ़ा हो गया, ऐसा क्या हो गया, समझिए अच्छी तरीके से। उसके अंदर जो एयर थी, गर्म एयर क्या होती है, एक्सपांड होती है, मैक्सिमम जगह ऑक्यूपाई करती है। तो वो हालत में हमने उसको पैक कर दिया था क्योंकि अंदर गर्म पानी था। बाद में हमने क्या किया, ये पूरे के पूरे कैन को ठंडा कर दिया, ये ठंडे पानी के जग से। तो हुआ क्या कि कैन के अंदर का जो टेम्परेचर है वो अचानक कम होने लगा। तो अंदर की हवा जो है वो कॉन्ट्रैक्शन होना शुरू हो गया। वो हवा जो है वो अपने आप को सिकोड़ने लगी है। तो इतना प्रेशर उसके ऊपर आया कि वो कॉन्ट्रैक्शन ने अल्टीमेटली ये पूरे के पूरे डिब्बे को टेढ़ा मेढ़ा कर दिया। अब आप समझ रहे हैं क्या हुआ एग्जैक्टली। अंदर की गर्म हवा ठंडी हो गई, बस सिर्फ इतना हुआ है। लेकिन ये देखो उसका रिज़ल्ट क्या हुआ। पूरा एक्सपेरिमेंट आपको दूसरी बार करना है तो यहाँ रिस्टोर का बटन है, ये आप क्लिक कर दीजिए। पहले से आप एक्सपेरिमेंट स्टार्ट कर सकते हैं, जितनी बार चाहे उतनी बार ये एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं। तो दोस्तों ये था हमारा एक्सपेरिमेंट नंबर 8.1 7th क्लास से। नेक्स्ट एक्टिविटी लेके हम बहुत जल्दी आ रहे हैं, तब तक के लिए हमें आज्ञा दीजिए। वी होप यू एंजॉयड द वीडियो। थैंक्स अ लॉट फॉर वॉचिंग द वीडियो। थैंक यू दोस्तों।